हाय फ्रेंड्स, मैं इब्रा एक बार फिर आपके लिए लेकर आई हूँ लहंगा चोली अनबॉक्सिंग, जो कि मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। चलिए आइए देखते हैं। इसका फैब्रिक सिल्क है और ये सेमी स्टिचिंग है और इसकी चोली अनी स्टिचिंग है। इसका डिज़ाइन सेल्फ प्रिंट है और कलर की जैसा आप देख रहे हैं पिंक है। आपको ये ऑरेंज, ब्लू, येलो में भी अवेलेबल है, वो भी सिर्फ 455 में। अगर आप इसे 2000 के लहंगे से कंपेयर कर रहे हैं तो मैं कहूँगी इसे मत लीजिएगा, और अगर आप इसे इसके प्राइस से कंपेयर कर रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छा है। अगर आप इसे लेना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, आप इसे वहां से डायरेक्ट जाके ऑर्डर कर सकते हैं और जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर। थैंक यू। सब्सक्राइब करिए A to Z मस्ती ब्लॉग और बेल आइकन पे क्लिक करिए ताकि हमारी हर वीडियो सबसे पहले आप देख सकें।